ବର୍ତ୍ତମାନ बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट तेज सारा राज्य में शीत लहरी जारी 5 डिग्री को खसला पारद आहरी 2 दिन हाड़भंगा शीत सेपटे बंगोपसागर लघुचाप शीत कम बढ़ वर्षा तेज लघुचाप नेब कि बात्या रूप एपटे बढ़ुछि भय जानिबा संपूर्ण डिटेल्स इनफॉरमेशन ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर सांग साथी मानको वीडियोटी को शेयर करनियंतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुंते पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखिथांतु तेबे राज्य में अधिकांश स्थान में प्रबल शीत जारी रही क्रमागत भाव राज्य को आसुवा ठंडा और शुष्क पवन तापमात्रा ह्रास में सहायक होता बेले ठंडा बढ़ी चली जहाँफल चलित वर्ष राज्य में प्रथम थर पर तापमात्रा 5 डिग्री को खसी गत 24 घंटे राज्यर 13 सहर में तापमात्रा 12 डिग्री तले रही बेले जी उदयगिरी में तापमात्रा 5.8 डिग्री रेकर्ड होइछे। यह व्यतीत भुवनेश्वर और कटक में तापमात्रा स्वाभाविक 5 डिग्री तलक खसी बेले एठारे शीत लहरी जहाँकि कोल्ड वेव स्थिति सृष्टि होइछे। पाणीपाग केन्द्र सूचना अनुसार गत 24 घंटे राज्यर जी उदयगिरी में तापमात्रा 5.8 डिग्री रेकर्ड होगा सहित यह राज्यर सबुठारु ठंडा सहर पलटिଛି। सेहीपरि कटक में तापमात्रा 13.6 डिग्री रही बेले एठारे स्वाभाविक तापमात्रा 5.1 डिग्री कम रेकर्ड होइछे। यह सहित भुवनेश्वर में तापमात्रा 13 डिग्री और स्वाभाविक 6.4 डिग्री तले रही दुई स्थान में शीत लहरी सृष्टि होइछे। अन्य सहरगुड़िक यथा दारिंगबाड़ी में तापमात्रा 8 डिग्री सेमिलीगुड़ा में 7.4 डिग्री फुलबाणी में 9 डिग्री रेकर्ड होइछे। राउरकेला में 10.2 डिग्री झारसुगुड़ा में 10.6 केन्दुझर 10.8 संबलपुर 14.2 हीराकुद 15.3 बालेश्वर 15.4 गोपालपुर 15.7 चांदबाली 15.8 पारादीप 15.8 और पुरी में तापमात्रा 17.8 डिग्री रेकर्ड होइछे। तापमात्रा ह्रास प्रभाव में अभ्यंतर नहीं उपकूल पश्चिम नहीं दक्षिण ओडिशा सबुठी शीतर लहरी देखा मिलूँ। एभली स्थिति आगामी 2 दिन जाए अर्थात 18 तारिख पर्यंत एभली स्थिति जारी रहिबार संभावना रही। यापर तापमात्रा में 2 ରୁ 3 डिग्री बढ़िया सहित शीतर परिमाण सामान्य ह्रास पाइब बोली अनुमान कराଯାଉଛି। मात्र यह समय पश्चिम सहित अभ्यंतर ओडिशार किछि जिले में पूर्व भली ठंडा अनुभूत हो पारे। श्रीलंका उपकूल दक्षिण पश्चिम बंगोपसागर एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होइछि। यह प्रभाव में तमिलनाडु एवं दक्षिण उपकूल आंध्रप्रदेश और रॉयल सीमार आज और आसंता काली प्रबल अति प्रबल वर्षा बोली भारतीय पाणीपाग विभाग पूर्वानुमान करिছে। तेबे लघुचाप प्रभाव ओडिशा पर केते परिमाण रहिबो ताहा आज राति किंबा काली सकाळ सुधा जଣାपड़ी बोली पाणीपाग विभाग सूचना देइছে। एबे राज्य को जलीय बाष्पपूर्ण वायु आसवा जोगु ठंडा कमिवार संभावना रही।